लोग सोच रहे होंगे ये तो बैटरी में चलती है, ये तो ख़राब हो जाएगी। गाइस इसकी बैटरी खराब है। इसकी मेरे बाबा की तनख्वाह आ जाएगी तो तब इसमें बैटरी नहीं डलवा देंगे। गाइस बस हमारा यहाँ तक की था। सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस करके जाना। और गाइस